अजीब भसड़ है अपनी जिंदगी की। अगर मौत लिखनी ही थी तो किसी दुश्मन के हाथों लिखी होती, या फिर अपने दोस्त के हाथों लिखी होती। लिखी तो किसके हाथों लिखी? अपने प्यार के हाथों। हाँ हाँ, प्यार, पहला प्यार, बचपन का प्यार। इसको पता था इस खूबसूरत चेहरे के पीछे क्या क्या राज छुपे थे। हाँ, यही है वो खूबसूरत चेहरा, मेरा पहला प्यार। तुमने कभी किसी से प्यार किया? कभी किसी को दिल दिया? मैंने भी दिया। ला